Hello everyone, welcome to day one of our 90 days total reset challenge. This is Sharun Goyal and welcome back to my channel. So after doing that for 15 days summer fat burn challenge, I was like ki thoda sa lamba challenge karte hai, because us challenge mein I got to see really good results. So आज की वीडियो स्टार्ट मैं यहीं से कर रही हूँ कार से, बिकॉज आई एम लेट एज हेल एंड पहले दिन ही लेट हो गई हूँ. एंड यू कैन सी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है आज, इवन लाइक ग्रीन लाइट्स है इवन इतना ट्रैफिक है कि नो वन कैन मूव. सो जल्दी से ऑफिस पहुँच के आई एम गोना टेल यू लाइक हाउ व्हाट आई एम गोना डू इन दिस चैलेंज एंड हाउ यू कैन follow this challenge to do the same thing in your life if you want to do this 90 days total reset challenge. So iska naam, why the name is total reset, because I am totally resetting my life with this. I am aiming to lose good kilos from this challenge. Okay, so let me reach the office and I'll tell you the rules in detail. What are we gonna do in this challenge? So now I'm gonna share with you what will be the rules of this challenge. And थोड़ा टफ रहेगा ये चैलेंज, बिकॉज हमने अभी रिसेंटली 15 डेज का सिर्फ वर्कआउट चैलेंज किया था. एंड यू हैव सीन हाउ टफ वाज दैट, एंड आई हैव लिटरली लॉस्ट लाइक अराउंड 2-3 केजीज ड्यू टू दैट इन 15 डेज. सो आई वाज लाइक कि व्हाई नॉट टू डू लाइक अ बिगर चैलेंज, अ टफर चैलेंज एंड इंक्लूड डाइट दिस टाइम. तो दिस चैलेंज इज़ गोना बी टफ, बट इट्स गोना वी आर गोइंग टू एम टू लूज अराउंड 4-5 केजीज अ मंथ. सो इन 90 डेज दैट इज़ अराउंड 3 मंथ्स वी आर एमिंग टू लूज अराउंड 15 केजीज और एटलीस्ट 10 केजीज फॉर श्योर. सो एज अ नेम सेज, इट्स अ टोटल रीसेट चैलेंज. सो वट आई एम गोना डू इज इन दिस चैलेंज इज आई एम रीसेटिंग माई लाइफ विद दिस. सो I'm going to reset my diet, I'm going to reset my workouts, I'm going to reset my whole lifestyle with this. And resetting here means I am already strict with my everything, so I'm going to be a little bit more strict. And I really want to see a difference in these 90 days in myself. And if you really want to see a difference in yourself, do follow this routine and show the difference. So इस चैलेंज में बेसिकली वट वी आर गोना डू इज़ यू हैव टू फॉलो द डाइट आई एम ईटिंग. सो बाय फॉलोइंग द डाइट आई डोंट मीन दैट इफ यू आर अ वेजिटेरियन दैट इफ आई एम ईटिंग नॉन वेज यू शुड ऑल्सो ईट नॉन वेज. नो, इट्स नॉट लाइक दैट. सो बेसिकली इट्स लाइक कि इफ आई एम ईटिंग आई एम गोना ईट अराउंड 1300-1400 कैलोरीज अ डे. ओके, सो यू हैव टू ईट अराउंड 1300-1400 कैलोरीज अ डे, लाइक यू कांट गो मोर देन दैट. And that calories distribution is it should be like it should have like proteins, and proteins should be of weight into at least 1.2, and if like carbs should be 1 multiplied by your weight. That is like if you are right now 70 kgs, so your carbs intake in a day should be 70 grams. It should not be more than that. And among those carbs, it should be more of fibrous carbs like fruits and salads and everything. And fats should be your around 30 grams, should not exceed more than 30 grams. So you have to calculate your macros and then like take your diet. So all of this I'm going to write in the description below so that you can read it anytime you feel anything confused. And if you are confused for anything, just DM me on my Instagram. You know all my Instagram, fitwith_Sharun. You can just message me there, I'll for sure reply to you. Next rule is you should for sure drink at least 4 liters of water a day. Uncle ji, mujhe pani pila dijiye, mera gala sookh raha hai. So if you want to really do this 90 days challenge for 90 days, you have to keep on drinking 4 liters of water a day without any excuses, because otherwise you will start feeling fatigue, and then like in a week or 2 weeks you'll be like, no, I can't do this, I have to quit, I have to like eat something from outside, I feel headache, I feel nauseous. You have to drink like 4 liters of water a day. So you have to, and another rule is like I'll be sharing my workouts along with my whole day. I'll be sharing my workouts routine as well, and you have to follow those workout routines, and you can't just rely on the diets and not do the workouts. So through the workouts we'll try to burn more calories, and then from the diet we are trying to eat less calories so that we can be in a very good calorie deficit, and so that we can lose these 4-5 kgs a month.
This challenge, we are aiming to lose like good kilos, and I am gonna do it, and I'm sure you can also do it. So do take your picture of day 0, day 30, day 60, and then day 90, and then you can send me your day 0 and day 90 picture, and you can see your progress over there. And without any delay, let's start this challenge. I have shared all the rules with you, and I'm waiting. I'm really excited for next 90 days. ये भगवान क्या जुलुम है। तो ये मेरा ब्रेकफास्ट है जिसमें मैं वीट ब्रान की फ्लेक्स डाल के लाई हूँ बॉइल्ड दूध में, एंड आई लव दिस, दिस इज सिंपल टू मेक। तो गाइस आज मैं भूल गई थी, आज मेरा मेडिकल था। हमारे यहाँ दुबई में वीजा रिन्यूअल्स के टाइम पे मेडिकल टेस्ट होता है, तो आई वेंट फॉर दैट। यू कैन सी दिस। पहले दिन आई एम लेट फॉर एवरीथिंग, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, ना सुबह से ढंग से पानी पिया बिकॉज इतना रश था, इतना लेट हो गया है। तो अभी जा रही हूँ, थोड़ा सा काम है नीचे कार में कुछ, तो आई एम वेटिंग फॉर वन ऑफ माई कलीग्स, तो कुछ काम निपटाना गाड़ी का, आई शो यू वॉट, एंड देन आई गो अप, आई हैव माई फ्रूट्स, आई हैव माई वाटर। कुछ भी नहीं पिया सुबह से, पानी ही नहीं पिया, एंड ये भी बहुत दर्द हो रहा है, पेनिंग अ लॉट। पूरा पिघल गया है वो, मुझे भी पता है, और वो निकल ही नहीं रहा है, एकदम मेल्ट हो चुका है। निकल रहा है पूरा गम निकल रहा है, एग्जैक्टली, और ये गम भी पूरा क्लीन करना पड़ेगा। तो गाइस हमारा ये रह गया है, एकदम स्टिकी स्टिकी लाइन दिख रहा है इस पे गाड़ी पे। थोड़ा सा करके देखो ना। ये बाला भाई लेकर आया है कोई टोटका, दिखाओ। ये हमारे बाला भाई है, वहां तक हाथ नहीं जा रहा ना हम लोगों का। ये ऑफिस वापस आते आई वॉज लाइक डाइंग टू ईट। हाँ ये कर लो पहले। फर्स्ट आई एम गोना ईट माई फ्रूट, ड्रिंक एटलीस्ट 1.5 लीटर्स ऑफ वाटर, एंड उसके बाद जो भी करना उसके बाद करेंगे। आज मैं यहीं बैठ के अपना लंच कर रही हूँ बिकॉज बहुत लेट हो गया है आज, वो सब करवाने में मेडिकल एंड ऑल बहुत लेट हो गया था, एंड आई हैव अ लॉट ऑफ वर्क टू डू, तो आज यहीं बैठ के लंच हो रहा है। तो व्हाट आई एम ईटिंग फॉर लंच इज दिस आलू बैंगन की सब्जी, एंड दिस इज कर्ड, एंड दिस इज सैलड ऑफ वाटरमेलन, चेरी टमाटोज, एंड थोड़ा सा लेटस। तो आज मेरा चिकन रह गया, एयर फ्राइड चिकन मैंने बना कर घर पे मैं भूल गई हूँ। तो मेरा 2 लीटर्स पानी ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, एंड ऑफिस में नींद आ रही थी थोड़ी, तो आई एम टेकिंग माई ब्लैक कॉफ़ी। तो ये मेरा प्री वर्कआउट भी रहेगा इस टाइम पे बिकॉज ऑलरेडी द टाइम इज 5:06, तो इसलिए। तो 6 बज गए हैं एंड ऑफिस से छुट्टी हो गई है, एंड मैंने ऑलरेडी चेंज कर लिया, दैट्स माई सीक्रेट, मैं हमेशा ऑफिस में ही चेंज कर लेती हूँ, एंड इट्स ईजी, घर जाके सोचना नहीं पड़ता जिम जाना या नहीं जाना, तो आई सिंपली चेंज माई क्लोथ्स इन द ऑफिस एंड देन गो होम एंड देन डायरेक्टली अपना वर्कआउट। तो हम जिम आ चुके हैं, एंड सबसे पहले हम अपना स्ट्रेचेस करने वाले हैं। स्ट्रेचेस करने के बाद आज हम चेस्ट वर्कआउट से स्टार्ट करेंगे क्योंकि आज मंडे है, एंड ऑल्सो आई एम फीलिंग अ बिट लो बिकॉज आई जस्ट गॉट माई पीरियड्स। तो आज मैं चेस्ट वर्कआउट करने वाली हूँ, अपर बॉडी पे फोकस करने वाली हूँ, सो दैट एक दो दिन में मेरा पीरियड्स का पेन नॉर्मल हो जाएगा, एंड देन आई विल डू माई लेग्स डे। तो आज हम बेसिकली चेस्ट पे फोकस करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं पुशअप से, तो हम 3 सेट करेंगे पुशअप्स के एंड ट्राई करेंगे एटलीस्ट 12 रेपिटेशंस करने के। तो बहुत सी लड़कियां मुझे डीएम करती हैं कि उनको पुशअप्स करने नहीं आते एंड दे डोंट नो हाउ टू बैलेंस इट, तो जिनको पुशअप्स नहीं करने आते दे कैन स्टार्ट विद बेबी पुशअप्स जो कि कुछ ऐसे होते हैं। अपने आर्म्स आपको रखने होते हैं शोल्डर की लेंथ पे,
एंड देन इंस्टेड ऑफ दिस आप ये कर लो, ठीक है? तो पैरों को क्रॉस करके यू हैव टू कीप देम इन एयर, नीचे जमीन पे टच नहीं करना, एंड देन मैनू छड चुकी आयो नारा नू सोचो ना कच्चे पैर जट डिग जाऊगा जिद्दे आया सामने। सो जिनसे नॉर्मल पुशअप्स नहीं होते हैं वो ये कर सकते हैं, एंड जिनसे नॉर्मल पुशअप्स होते हैं वो नॉर्मल पुशअप्स करना। 12 रेपिटेशंस ट्राई करनी है एंड हमें 3 सेट्स करने हैं। ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਗਾ ਹੋਡੇ ਭਾਣੇ ਸੁਪਨਾ ਸਜਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਕਦੇ ਵੀ ਗਰੀਬ ਮੂਰੇ ਆ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਲੱਗਦਾ ਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਗੱਜ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਗੱਡੀਆਂ ਚਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਡੈਡੀ ਵਿੱਚ ਨਾ। ਤੋ ਅਭੀ ਨੈਕਸਟ ਹਮ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਚੈਸਟ ਪ੍ਰੈਸ ਵਿਦ ਸਮਿਥ ਮਸ਼ੀਨ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਜਿਮ ਮੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਫ੍ਰੀ ਵੇਟਸ ਵਾਲਾ ਚੈਸਟ ਪ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੋ ਆਈ ਡੂ ਵਿਦ ਸਮਿਥ ਮਸ਼ੀਨ। ਤੋ ਅਗਰ ਆਪ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਕੇ ਜਿਮ ਮੇ ਜਾਤੇ ਹੋ ਤੋ ਯੂ ਕੈਨ ਡੂ ਇਟ ਵਿਦ फ्री वेट्स, बट ज़रूर किसी का सपोर्ट ले लेना। एंड हम तो यहीं करेंगे भाई, हमारे पास यही है। तो मेरे पास कोई और रास्ता है। स्मिथ मशीन पे चेस्ट प्रेस करेंगे, 4 सेट्स लगाएंगे, एंड हर सेट में वी विल ट्राई एटलीस्ट। फर्स्ट सेट वार्म अप सेट रहता है, एज आई ऑलवेज टेल यू। फर्स्ट सेट में वी विल ट्राई कि 20 रेपिटेशन आए, सेकेंड में वी विल ट्राई कि 18 रेपिटेशन आए, उसके बाद वी विल ट्राई 15, एंड देन सबसे हैवीएस्ट हमारा फोर्थ सेट रहेगा, उसके वी विल ट्राई कि 12 रेपिटेशंस एटलीस्ट आए, ठीक है? तो लेट्स स्टार्ट। तो नेक्स्ट हम करने वाले हैं अपना हाईएस्ट सेट, दैट इज 15 केजेस ऑन ईच साइड। आई डोंट नो कितने रेपिटेशंस जाएंगे, बिकॉज लास्ट सेट में मेरी 10 रेपिटेशंस गई हैं, तो इसमें आई विल ट्राई एटलीस्ट 8 रेपिटेशंस जाए। लेट्स ट्राई इट। मेरे ते नजर रखियो, हो जानदा सी जानदा सी जानदा सी तुहानू तुसी अपने मुंहों दस्यो, नजर रखियो हो नजर रखियो हो नेक्स्ट हम करेंगे चेस्ट प्रेस, जिसके हम लोग 3 सेट्स करेंगे, 12-15 रेपिटेशंस ईच सेट में रहेंगी। ये चेस्ट प्रेस हमारा होगा विद डंबल्स। नेक्स्ट हम करेंगे चेस्ट फ्लाइज, जिसके अगेन हम 3 सेट्स करेंगे, जिसमें मैंने किया है फर्स्ट सेट अपना लाइट, सेकंड लाइट, एंड थर्ड मैं हैवी कर रही हूँ, एंड रेपिटेशंस मैंने 12 एंड 10 रखी है। जो मैनू सब गल्ला याद रखियां, कोठियां ना डाउन कदे चौपड़ियां कच्चियां, दुनिया ना चलती है बंतियां दे कहना जीतन कदे किसे दे। तो नेक्स्ट हम करेंगे मशीन के साथ चेस्ट फ्लाई, अगेन 3 रेपिटेशंस, सॉरी अगेन 3 सेट्स एंड 12-15 रेपिटेशंस इन ईच सेट। ਰਹਿਣਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਜੀਵ ਜੀ ਸਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਚੜਿਆ ਜੇ ਸੂਰਜ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਤਾਂ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਨੇ ਆ ਟਾਈਮ ਇੱਥੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੰਨਿਆ, ਜਗ੍ਹਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਾ ਟੋਪੀ ਉੱਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਲੰਘ ਜਾਵੇ ਟਾਈਮ ਸ਼ੋਰਟ ਕੱਟ ਅਜ਼ਮਾਉਣਾ ਨੀ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਚਾਰ ਦਿਨ ਦਾ ਪਰਾਉਣਾ ਨੀ। ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਹੀ ਹਮਾਰਾ ਲਾਸਟ ਵਰਕਆਊਟ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਰਮਲੀ ਹਮ ਲੋਕ ਕੇਬਲ ਫਲਾਈਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਕੇਬਲ ਮਸ਼ੀਨਸ ਹੋਤੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਸਾਥ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕੇਬਲ ਮਸ਼ੀਨਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, तो आई ट्राई टू डू इट विद डंबल्स। तो आप लोग अगर प्रॉपर जिम में जा रहे हो तो आप केबल के साथ भी कर सकते हो, डंबल्स के साथ भी कर सकते हो, इट्स ऑल अप टू यू। लंबे सोनिए नी जड़े चलते ने कदम स्लो, नजर रखियो हो नजर रखियो हो हो मेरे ते नजर रखियो, नजर रखियो हो नजर रखियो हो हो मेरे ते नजर रखियो हो जानदा सी जान। तो हमारा चेस्ट वर्कआउट खत्म हो चुका है, उसके बाद मैं पंद्रह 20 मिनट से आधा घंटा मैं कार्डियो करने वाली हूँ, एंड थोड़ी से क्रॉस फंक्शनल वर्कआउट्स करने वाली हूँ, बट चेस्ट वर्कआउट इज़ डन। उसके बाद मैं गो एंड टेक माई प्रोटीन, भूख लग रही है बहुत ज़्यादा, तो प्रोटीन देने का बहुत ही मन कर रहा है। आई इवन शो यू विच प्रोटीन आई टेक नॉर्मली।
तो बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं कौन सा प्रोटीन लेती हूँ, तो आई टेक माई प्रोटीन एंड अगेन दिस इज़ नॉट स्पॉन्सर्ड बट मैं जस्ट बता रही हूँ कि मैं माई प्रोटीन प्रेफर करती हूँ एंड दैट टू इसका जो चॉकलेट पीनट बटर फ्लेवर है लाइक इट्स अमेजिंग, स्पेशली जो लोग बहुत पसंद करते हैं पीनट बटर खाना। तो गाइज मैं अपना अब दिन ख़त्म कर रही हूँ अपनी हिबिस्किस टी के साथ में, तो सोते वक्त मैं ज़रूर कुछ ना कुछ ग्रीन टी या हिबिस्किस टी या कैमोमाइल टी पीती हूँ। तो आज का हमारा डे वन यहीं ख़त्म होता है एंड डू टेल मी हाउ वॉज इट, इफ़ यू नीड समथिंग एल्स इन द वीडियोज एंड तो ज़रूर बताना। बाकी मिलते हैं कल डे टू पे, डे वन तो अच्छा गया, लेट्स सी डे टू कैसा जाता है हमारा 90 डेज चैलेंज का। सी यू सून। ਸੀਗਾ ਟਾਈਮ ਲੋਕ ਤਾਨੇ ਸੀਗੇ ਕੱਸਦੇ ਆ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ